ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारी बाइक की हो रही है सर्विस। ये देखिए टायर भी बिल्कुल चमक रहे हैं। ये देखिए रिम, वाओ, पहले मिट्टी जमी हुई थी, देखिए वॉश होने। अभी इसको हमने वॉशिंग भी करा लिया है, इसकी सर्विस भी हो गई है और अब इसे हम भगाएंगे बहुत सारा। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। और फ्रेंड्स, आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स, आज मैं आया हूँ अपने बाइक की सर्विस कराने के लिए और आप सबको दिखाऊंगा मैं कौन सा ऑयल डलवा रहा हूँ, इसकी कैसे सर्विस हो रही है, ये सब आपको इस ब्लॉग में देखने के लिए मिलेगा। और फ्रेंड्स, प्लीज़ बने रहना इस ब्लॉग में। फ्रेंड्स, ये है हमारा बाइक और ये देखिए ये है डिस्कवर 125T। और फ्रेंड्स, ये मैं आपको बता दूं कि ये बिल्कुल पल्सर के बराबर है। फ्रेंड्स, ये मेरा ब्रदर है और ये हमारी बाइक है और ये हमारी बाइक है। अभी इसको हम पहले वॉश करा रहे हैं, फिर इसकी सर्विस होगी। अभी तो गंदा सा हुआ पड़ा, ये देखिए जैसे मिट्टी मिट्टी हुई है। और अभी जब इसकी वॉशिंग होगी और ये साफ़ हो जाएगा। ओके, आपको दिखाते हैं आगे भी। फ्रेंड्स, ये देखिए अब हमारा बाइक साफ़ सुथरा हो गया बिल्कुल। ये देखिए टायर भी बिल्कुल चमक रहे हैं। ये देखिए रिम, वाओ, पहले मिट्टी जमी हुई थी, अब देखिए वॉश होने के बाद कितना अच्छा हो गया। फ्रेंड्स, पहले हम थे वॉशिंग वाली शॉप पे, अब हम आ गए हैं सर्विस वाली शॉप पे। अब हम बाइक का सर्विस कराएंगे, अभी आपको दिखाता हूँ। अब हमारे बाइक की हो रही है सर्विस। ये हमारा बाइक है, वो देखिए ऑयल निकल रहा है इसका इंजन का, बिल्कुल ब्लैक। ये मेरा भाई है। वॉशिंग करवाकर फ्रेंड्स थोड़ा सा ना, अब देखिए चमक रहा है बिल्कुल, पहले मिट्टी मिट्टी हुई थी।
डलवाएंगे ये वाला ऑयल। ये देखिए कैस्ट्रो 3X प्रोटेक्शन, ये वाला डलवाएंगे फ्रेंड्स। ये ऑयल डलेगा इंजन में, ये देखिए कैस्ट्रोल ही डलवाया हमने, ये देखिए। ये फ्रेंड्स अभी इंजन में डल रहा है। इसके बाद अच्छे से बाइक चलेगी। फ्रेंड्स हमारा बाइक हो गया है उड़ने के लिए तैयार। इसकी सर्विस हो गई है, सब कुछ हो गया है। अब ये देख सकते हो कि ये बहुत अच्छा हो गया है। अभी इसको हमने वॉशिंग भी करा लिया है, इसकी सर्विस भी हो गई है और अब इसे हम भगाएंगे, बहुत सारा हवाई जहाज़ के जैसे उड़ाएंगे इसे। अभी आपको दिखाते हैं, अभी चलते हैं, चलिए फिर। बहुत अच्छे से बाइक चल रहा है हमारा फ्रेंड्स। अब बहुत मज़ा आ रहा है इस बाइक को ड्राइव करने में। अब हम आ गए हैं घर। तो आई होप कि आप सबको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना, और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। ऐसे ही आगे भी आपको अच्छे अच्छे व्लॉग्स देखने के लिए मिलते रहेंगे। और मिलते हैं फ्रेंड्स जल्दी एक नए व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।